यक दिन, जंगल में एक हीरट और शांदार हाथी घूम रहा था। इस हाथी का नाम बंदर था। बंदर बड़ा महरबान और दिल्फ्रेब हाथी था, इसका दिल छूने वाला और पियार भरा होता। एक दिन बंदर ने जंगल में एक दुनिया के नए हाथी को देखा, जो अकेला भटक रहा था। ये नया हाथी छोटा और च्छपकला था, और उसका नाम छूटो हाथी था। बंदर में इसे देख कर अपने गिल में रहम और महबबत का एहसास महसूस किया। बंदर में छोटे हाथी को आपने साथ मिलकर दोस्ती का दास्तान बनाया। वो दोनो मुलाहजा करते गूंते जनल की खुबसूरती का लुटव उठाते और मुखतलिफ जानवरों के साथ दोस्ती का इजहार करते अक्सर मरतबा बंदग ने छूटो हाथी को हाथियों के खुद्रती खुसूसियात और काबलियतों का इल्म दिया इस नए दोस्त को अच्छी तरह सिखाया कि किस तरह अपने आपको बढ़ाए जासकता है और जनल की हिफाजत कैसे की जा सकती है ये दोनों दोस्ती में रंग भरती गई और जनल में हर कोने को ये दोस्त मिसाल देते रहे के चाहते हैं कि हर एक जनल और हर शजजरा खुशी से भरा हुआ है और यूं हाथिय का ये दोस्ताना किस्सा जंगल में चाही रहा जिसने हर कोने को ये सिखाया कि दोस्ती और महबत हर मुश्किल का हल होती है ये दो दोस्त हर मौसम में एक दूसरे के साथ गुजारते बर्फ के छुपे जंगल में संगमारी करते बहुत खुबसूरत पूलों की बागात में शान है ये चाई नहायत खतरनाक है और जंगल को तबा करने का खद्शा है बंदर और छूटो हाथी मिलकर जंगल की हिफाज़त में हर मुम्किन कदम उठाते हैं उन्होंने जंगल के बाकी जानवरों को एकथा होने और मिल जॉलकर मुश्किलात का हल करने की दावत दी बंद बंदर और छूटो हाथी ने मिलकर चाई के खिलाफ मुकिफ अख्तियार किया और उन्होंने जंगल को महाफिल और मेले की तर्टीब देने का फैसला किया उन्होंने जंगली जानवरों को मिलकर चाई को दफ करने का मनसूबा बनाया दुनिया भर के जंगलों से आई जानूर उनकी मदद के लिए आएं और चाई को रोकने में मदद फराहम करें बंदर और छूटो हाथी ने अपनी दोस्ती और हमदर्दी की भरमार से चाई को हरा दिया और जंगल में सुकून और सलामती बहाल की इस दास्तान से ये सीखने को मिलता है कि दोस्ती और महबत का जान देने वाला असर जिसमानी चीजों से ज्यादा बड़ा होता है और अगर हम मिलकर काम करें